हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और न्यू व्लॉग। तो गाइस आज है संडे और अभी हो रहा है शाम के 4 बज रहे हैं। तो चल रहे हैं हम गाड़ी सर्विस कराने अपनी, क्योंकि आज ये भी बहुत इंपॉर्टेंट काम है। तो आज के व्लॉग में यही रहेगा कि हम चलते अपनी गाड़ी सर्विस कराते हैं। तो चलते हैं गाड़ी सर्विस कराते हैं, उसके बाद चलो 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 उसके बाद क्या, चलते हैं वहाँ, देखते हैं क्या होता है उसके बाद। बस अभी हम लोग सामान वामान लेके और पूरा यहाँ पे पहुँच चुके हैं, मतलब पहुँच रहे थे और बीच में भी फ़ोन आया तो इसलिए मैं रिकॉर्ड नहीं किया, वीडियो स्टार्ट कर दिया क्योंकि अभी बहुत धूप है। तो मन नहीं किया कि कहीं रुक के मैं थोड़ा शूट करूँ और बताऊँ आप लोग को। तो पूरा मैं गाड़ी का ऑयल ले लिया हूँ और बस अभी हैं हम न्यू ब्रिज पे, देख सकते हो जैसे कि। दस हवा है भाई, 10% हवा है बस। पंचर वाले ना करो भाई, हवा डालने तो अपनी गाड़ी में दे, दिमाग खराब कर रहे हो। बहुत सही लो। बाल देखिए इसका कितना है हवा। अबे 10 थी। अच्छे से भरो, चालू थोड़ा थोड़ा कितनी है वो इधर से डाल। गाड़ी में पोस्टर डालना कम नहीं है। अच्छा भाई, अब क्लेम लेना, हमको लाइसेंस दिलाओ। सुने एक्सीडेंट वगैरह करो। सुने, हमको एक लाइसेंस दिला दो। गाड़ी हो रही सर्विस अभी और सामने खड़ी है गाड़ी और हो रहा है टायर वगैरह में ऑयलिंग, और ऑयलिंग कह रहे हैं, टायर वगैरह में ग्रीसिंग हो चुकी है और पूरा बढ़िया से सर्विस कर रहा है, हो रही है अभी दिखाता हूँ कि सर्विस कैसे हो रही है। अभी ऑयल मतलब कि ऑयल अभी नहीं डाला गया है, मतलब इंजन ऑयल वो डलेगा, उसके बाद फिर हम लोग निकलेंगे।